Hello guys, welcome to my channel Learn Korean with me. So today's lesson we are going to learn about Korean sentence connector and or with. So this is our part 2. अगर आपने part 1 नहीं देखा है जिसमें मैंने सेम सेंटेंस कनेक्टर को पढ़ाया है जो है गिरिगु. So गिरिगु का सिर्फ यूज़ करते हैं हम सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए जिसका मीनिंग होता है एंड. लेकिन इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं इन सभी के बारे में जिनका मतलब एंड भी होता है और विथ भी होता है. सो ये हमारे सारे नाउन कनेक्टर हैं. ओके, नाउन कनेक्टर हैं. सो ये फर्स्ट है वा, क्वा, रांग एंड हागू. ओके, सो ये हमारे नाउन को कनेक्ट करते हैं. अगर सेंटेंस में दो नाउन है तो इनको ये कनेक्ट करते हैं. सो फर्स्ट है हमारा रांग जो कि कोरियन में स्पीकिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है कॉमनली, और ये हमारा इनफॉर्मल वे है. ओके, सो स्पीकिंग में ये बहुत ज़्यादा ही यूज़ किया जाता है कोरियन के द्वारा. सो फर्स्ट है हमारा रांग. सो इसका रूल है कि अगर हमारे सेंटेंस में दो नाउन हो और उन्हें हमें एंड के थ्रू कनेक्ट करना है, सो हम फर्स्ट नाउन के साथ अपना ये लगाएंगे रांग. सो अगर हमारा फर्स्ट नाउन एंड हो रहा हो कॉन्सोनेंट से तो वहाँ पे हम पहले ई लगाएंगे देन रांग लगाएंगे. अगर हमारा फर्स्ट नाउन वोवल से एंड हो रहा हो तो सीधा सीधा हम सिर्फ रांग लगाएंगे. सो फॉर एग्जाम्पल खिमची और पाप. सो खिमची मतलब होता है किमची जो उनका फेमस डिश है, और पप मतलब होता है राइस. ओके, सो खिमची और राइस पप. सो इसके लिए हमें बीच में और लगाना है यानी रांग का यूज़ करेंगे. सो जो हमारा फर्स्ट नाउन है ये किमची, ये हमारा ई से एंड हो रहा है और ई हमारा वोवल है. सो इसीलिए हमने यहाँ पे सिर्फ रांग लगाया है. अगर यहाँ पे यही कॉन्सोनेंट होता तो यहाँ पे हम पहले ई लगाते देन रांग लगाते. सो किमची इज वोवल हेयर. सो किमची रांग पप. kimchi rang pap means kimchi and rice. नेक्स्ट किमपाप और हमारा क्या है सोंदे. किमपाप और सोंदे. सो यहाँ पे पाप जो है हमारा फर्स्ट नाउन, दिस इज फर्स्ट नाउन एंड दिस इज सेकेंड नाउन. सो इनको ऐड करने के लिए हमने यहाँ पे रांग का यूज किया है. सो यहाँ पे पाप हमारा, सो गाइस हियर पप किमपप इज एंडिंग विथ कॉन्सोनेंट. सो हमने यहाँ पे पहले ई लगाया है देन रांग. सो ये हमारा बन गया किमपप इरांग सोंदे. किमपप इरांग सोंदे. लेकिन हमने पीछे वाले में देखा कि यहाँ पे सिर्फ हमने रांग लगाया क्योंकि ये हमारा वोवल से एंड हो रहा था, और इस पे हमने यहाँ पे इरांग लगाया है क्योंकि ये हमारा जो फर्स्ट नाउन है ये हमारा कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा था. ओके, सो हमने भी क्या देखा कि अगर हमें दो नाउन को जब ऐड करना होता है, दो नाउन को जो हमें कनेक्ट करना होता है, सो यहाँ पे हम इनका यूज करते हैं. ठीक है, सो यहाँ पे दो नाउन को कनेक्ट करने के लिए जब हम इनका यूज करेंगे सो ये हमारा मीनिंग ट्रांसलेट होगा और में. ये इस सभी हमारा नाउन कनेक्टर है. अगर हम नाउन को ऐड करने के लिए कनेक्ट करने के लिए इन चारों में से किसी का भी यूज करते हैं सो इनका ट्रांसलेट हम करेंगे एंड में. लेकिन वहीं अगर हमारा एक तरफ हमारा नाउन हो और दूसरी तरफ हमारा वर्ब हो और उनके बीच में ये लगा हो, सो इनको हम एंड में ट्रांसलेट नहीं कर सकते. ये हमारा ट्रांसलेट होगा विथ में. ओके, यहाँ पे हमारा एक नाउन है और दूसरा हमारा वर्ब है. चिंगू मतलब होता है दोस्त जो कि नाउन है, एंड यहाँ पे गेम गेम हादा इसी को हमने प्रेजेंट में ट्रांसलेट किया गेम हेयो. सो ये हमारा वर्ब है गेम खेलना. सो यहाँ पे लिखा हुआ चिंगू यानी दोस्त और गेम. सो मैं दोस्त के साथ खेलती हूँ. सो यहाँ पे हमने नाउन और वर्ब को कनेक्ट करने के लिए रांग बीच में लगाया जो कि ट्रांसलेट होगा विथ में ना कि एंड में. तो ये ऐसे नहीं बनेगा चिंगू और गेम खेलती हूँ. यहाँ पे ये बनेगा दोस्त के साथ गेम खेलती हूँ. ओके, तो यहाँ पे जो रांग है हमारा ये विथ में ट्रांसलेट होगा. क्यों ट्रांसलेट होगा? क्योंकि हमारा फर्स्ट जो वर्ड है वो नाउन है एंड जो दूसरा है वो हमारा वर्ब है. सो नाउन और वर्ब के बीच में अगर हमने इन चारों में से किसी का भी यूज किया तो वो हमारा विथ में ट्रांसलेट होगा. सो ऐसे ही अब आगे दूसरा देखते हैं. हमारा नेक्स्ट है ख्वा एंड वा. सेम, इनका भी सेम यूज़ करते हैं लेकिन इनका यूज़ हम बोलने में बहुत कम करते हैं. राइटिंग में इनका हम बहुत ज़्यादा ही यूज़ करते हैं एज अ कोरियन. ठीक है, सो इनका भी सेम रूल है. वाह हम तब लगाएंगे जब हमारा जो नाउन है वो हमारा वोवल हो, तब हम वाह का यूज़ करेंगे. ओके, क्या कहा मैंने? ये हमारा सेम इसका भी काम है दो नाउन को कनेक्ट करना. सो अगर फर्स्ट नाउन हमारा वोवल से एंड हो रहा हो, जब हमारा फर्स्ट नाउन वोवल से एंड हो रहा हो तो हम यहाँ पे वा का यूज़ करेंगे. अगर हमारा फर्स्ट नाउन कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा हो तो हम यहाँ पे ग्वा का यूज़ करेंगे. ठीक है, सो पहले ये देखते हैं वा का कैसे यूज़ करना है. सो यहाँ पे बनाना और स्वागवा. बनाना मतलब होता है केला एंड सागवा मतलब होता है सेब. सो बनाना और केला, तो बीच में हम यहाँ पे वा को लगाएंगे. ओके, वा को बनाना वा देन सागवा. ओके, बनाना वा सागवा केला और सेब. सो अगर यहीं पे हमारा ये होता
स्टूडेंट एंड स्कूल। सो हक्षिंग मतलब होता है स्टूडेंट एंड हक्यो मतलब होता है स्कूल। सो यहाँ पे हमें अगर ये बोलना होता है स्टूडेंट और स्कूल, सो स्टूडेंट यहाँ पे हक्षिंग ये हमारा कॉन्सोनेंट में काउंट होता है, सो इसीलिए यहाँ पे हम वा की जगह ख्वा लगाएंगे। ओके, सो ये बनेगा हमारा हक्षिंग ख्वा हक्यो, हक्षिंग ख्वा हक्यो, ना कि वा। ओके, सो गाइस ये भी हमारा नाउन है और ये भी हमारा नाउन है। सो वा एंड ग्वा दोनों का सेम काम है, सेम काम है, लेकिन अगर अगर हमारा पहला जो वोवल है, पहला वोवल पहला जो नाउन है हमारा, अगर वो वोवल से एंड हो रहा हो तो हम वाव लगाएंगे। अगर हमारा नाउन जो है फर्स्ट नाउन वो अगर हमारा कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा हो तो हम वहाँ पे ग्वा लगाएंगे। तो दोनों का काम है नाउन को कनेक्ट करना, ठीक है, दो नाउन को कनेक्ट करना। सो अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम। पहला एग्जाम्पल है, हम वाव का देखते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो बनाना व सागवा, तो इसको हम ट्रांसलेट करेंगे बनाना और सेब। ओके, सो स्कूल और विद्यार्थी, तो स्कूल को बोलते हैं हम हक्यो एंड विद्यार्थी को बोलते हैं हम हक्षिंग। सो यहाँ पे हक्यो हमारा यो से एंड हो रहा है जो कि हमारा वोवल है, हम सब जानते हैं। सो यहाँ पे हक्यो हुआ हक्षिंग। यहाँ पे हम ग्वा का यूज नहीं कर सकते थे, क्यों? क्योंकि यहाँ हमारा जो फर्स्ट नाउन है ये हमारा वोवल से एंड हो रहा है। सो वोवल से एंड हो रहा है इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ वा का ऐड करेंगे। हम यहाँ पे रांग भी लगा सकते थे, यहाँ पे हम जो है हक्यो रांग हक्षिंग भी बोल सकते थे, ये भी करेक्ट था। और यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं हक्यो व हक्षिंग, ये भी बोल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे ग्वा नहीं लगा सकते। ग्वा क्यों नहीं लगा सकते? क्योंकि अगर ये हमारा कॉन्सोनेंट से एंड होता तो हम यहाँ पे ग्वा लगा सकते थे। सो ये बनेगा हमारा हक्यो व हक्षिंग। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, दूध और पानी। सो दूध को कोरियन में बोलते हैं उयू एंड पानी को बोलते हैं मुल। ओके, सो उयू जो हमारा फर्स्ट नाउन है, जैसे ये हम देख सकते हैं ये दोनों नाउन है। तो जो हमारा यहाँ पे फर्स्ट नाउन है वो हमारा वोवल से एंड हो रहा है। सो यहाँ पे हमने वा का यूज किया है। सो ये हमारा बन गया उयू वा मुल, उयू वा मुल। ओके, सो दूध और पानी, यहाँ पे हम रांग का भी यूज कर सकते थे, उयू रांग मुल, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम ग्वा का यूज नहीं कर सकते। सेम रूल यहाँ पे भी अप्लाई। गाइस नेक्स्ट एग्जांपल इज तुम और मैं। सो दोनों यहाँ पे नाउन है, तो नाउन को ऐड करने कनेक्ट करने के लिए हमने यहाँ पे वाव का यूज किया है। तुम को कोरियन में बोलते हैं नो एंड मैं को बोलते हैं ना। सो यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट नाउन जो है वो वोवल के साथ एंड हो रहा है। सो यहाँ पे हमने वाव का यूज किया, नो वाना, नो वाना। ओके, तुम और मैं। तो यहाँ पे हम ग्वा का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ये हमारा कॉन्सोनेंट से एंड होता तो हम यहाँ पे ग्वा को लगाते, लेकिन ये वोवल से एंड हो रहा है इसलिए हमने यहाँ पे वाव लगाया है। सो दोनों नाउन को कनेक्ट करने के लिए हमने यहाँ पे वाव का यूज किया है। ओके, अगर यही देखते हैं यहाँ पे अगर एक हमारा नाउन होता और एक वर्ब होता तो क्या दो इसका मीनिंग सेम और में ट्रांसलेट होता? देखते हैं। सो यहाँ पे लिखा हुआ है मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो साथ के लिए हमने यहाँ पे वाव का यूज किया। सो अभी तो हमने पढ़ा कि वाव का मतलब और होता है, लेकिन यहाँ पे ये इसका ट्रांसलेट साथ के लिए भी हो रहा है, विथ के लिए भी होता है। कैसे? तो देखते हैं। सो यहाँ पे नन का मतलब होता है मैं, ठीक है, इसको तो हम साइड कर देते हैं। यहाँ बच्चा हमारा नाउन यू, ये हमारा फर्स्ट नाउन हो गया। नो, नो मतलब होता है यू। ओके, सो ये फर्स्ट नाउन हो गया। एंड हमके इस्सो, इस्सो का मतलब होता है होना, ठीक है, टू हैव। सो ये हमारा वर्ब है। ओके, इसको हम वर्ब जैसे देखते हैं, तो ये हमारा वर्ब है। हमके मतलब होता है टुगेदर। सो यहाँ पे हमके नहीं भी रहेगा तो बात एक ही पड़ेगी। सो ये हमारा वर्ब हुआ, ये हमारा नाउन है, ये हमारा वर्ब है। अगर नाउन और वर्ब को कनेक्ट करने के लिए हमने वाव, रांग, ख्वा या हागू का यूज किया है तो इसका मतलब होगा साथ, विथ, ठीक है। सो मैंने दोबारा आपको बता देती हूँ, अगर हम नाउन और वर्ब को कनेक्ट करते हैं इन चारों में से किसी का भी यूज करके, सो उसका ट्रांसलेट होगा साथ के लिए, ना कि और के लिए। ओके, सो यहाँ पे लिखा है नन नोवा हमके इस्सो, नन नोवा हमके इस्सो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ओके, नन नोवा हमके इस्सो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं ग्वा का। सो जैसा मैंने आपको बताया कि ग्वा का भी सेम वा जैसा ही फंक्शन है, लेकिन अगर हमारा नाउन जो है वो कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा है तो हम वहाँ पे ग्वा का यूज करेंगे। सो जैसे विद्यार्थी और स्कूल। सो विद्यार्थी को हम कोरियन में बोलते हैं हक्षिंग एंड स्कूल इज हक्यो। सो हक्षिंग हेयर ये हमारा कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा है, सो यहाँ पे हमने ग्वा लगाया। सो हक्षिंग ख्वा हक्यो। नेक्स्ट देखते हैं। गाइस हमारा नेक्स्ट एग्जांपल है पानी और दूध। सो अभी पानी को हमने देखा था कि कोरियन में बोलते हैं मुल एंड दूध को बोलते हैं उयू। सो मुल हमारा यहाँ पे कॉन्सोनेंट है, लास्ट में ल है जो कि कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पे हमने ख्वा लगाया। सो मुल ख्वा उयू, मुल ख्वा उयू, पानी और दूध। वही हमने पीछे देखा था कि जब हमारा उयू आगे था, उयू आगे था जो कि हमारा वोवल से एंड हो रहा था, तो हमने यहाँ पे वाव लगाया, उयू वा मुल।
ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर हमारा मुल आगे हो गया जो कि कॉन्सोनेंट है, सो यहाँ पे हमने उसके साथ ग्वा लगाया है क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है। ओके, सो गाइस यहाँ पे देखते हैं सोंगसिंग निम मतलब होता है टीचर, जो कि हमारा नाउन है, इसका मतलब होता है टीचर। ओके, मैं यहाँ पे आपको लिख देती हूँ, इसका मतलब होता है टीचर। एंड गुंगू हादा मतलब होता है पढ़ना, जो कि हमारा वर्ब है, इसका मतलब होता है स्टडी करना। ठीक है, सो यहाँ पे आप देख रहे हो कि नाउन और वर्ब के बीच में हमने ग्वा लगाया है। सो क्या इसका मतलब ये बनेगा टीचर और पढ़ना? क्या इसका मतलब ये बनेगा टीचर और पढ़ना? बिल्कुल नहीं, इसका मतलब बनेगा टीचर, ठीक है, और इसका ट्रांसलेट होगा विथ के साथ। ठीक है, सो इसका ट्रांसलेट हम करेंगे विथ के साथ, सो स्टडी विथ टीचर। सोंगसिंग मतलब टीचर, टीचर के साथ पढ़ती हूँ। ठीक है, इसका ट्रांसलेट होगा विथ के साथ, टीचर के साथ पढ़ती हूँ। ओके, सो आगे बढ़ते हैं हम। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। सो यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे हमने 2 बार घ्वा का यूज किया है। सो जॉनिन मतलब होता है मैं, ठीक है, मैं। सोंगसेन निम मतलब टीचर, टीचर, और ये हमारा क्या है? नाउन है। ओके, सो ये हमारा है नाउन, और नाउन के साथ हमने ग्वा लगाया है। और उसके बाद देखते हैं क्या इसके बाद क्या है? चिंगू। चिंगू मतलब भी होता है हमारा जिंगू मतलब होता है दोस्त, जो कि हमारा क्या है? नाउन। सो ये भी हमारा नाउन है और ये भी हमारा नाउन है, उसके बीच में घ्वा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि सोंगसिंग निम और सोंगसिंग निम इज अ नाउन एंड जिंगू इज नाउन, और बीच में हमारा घ्वा है, तो ये हमारा ट्रांसलेट होगा और के लिए। ठीक है, ये हमारा ट्रांसलेट होगा एंड के लिए, क्योंकि इसने 2 नाउन को कनेक्ट किया है। सो सोंगसिंग निम घ्वा चिंगू दिर, तो ये हो जाएगा टीचर और चिंगू यानी दोस्त। यहाँ पे फिर है घ्वा इस्सोयो, अब यहाँ पे दोबारा घ्वा आ गया, सो ये हमारा हो गया वर्ब। इस्सो मतलब होता है वर्ब, इद्दा। ठीक है, ये हमारा वर्ब है और उसके बीच में घ्वा है, सो ये ट्रांसलेट होगा हमारा विथ के लिए। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि 2 नाउन को कनेक्ट करने के लिए अगर बीच में हमने इसका यूज किया है, सो ये एंड के रूप में ट्रांसलेट होगा। अगर नाउन और वर्ब को हमने कनेक्ट करने के लिए लगाया है, तो ये हमारा विथ के रूप में ट्रांसलेट होगा। सो इसको हम ट्रांसलेट करेंगे पूरी तरीके से। सो गाइस, इसका ट्रांसलेट हो जाएगा मैं टीचर और दोस्त के साथ हूँ। जॉनिन मतलब मैं, सोंगसिंग मतलब टीचर, एंड ग्वा का ट्रांसलेट होगा और के लिए। झिंगू मतलब दोस्त, ठीक है, दोस्तों, यहाँ पे झिंगू दिल है, सो दोस्तों। ख्वा हो जाएगा के साथ, एंड इसका मतलब हूँ। तो ये हमारा पूरा ट्रांसलेट होगा कि मैं दोस्तों के साथ हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे पहला ग्वा जो है वो हमारा ट्रांसलेट होगा एंड में, एंड दूसरा ग्वा जो है वो हमारा ट्रांसलेट होगा विथ में। ठीक है, सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा पहला जो था ये हमारा नाउन था, पहला वर्ड, दूसरा भी नाउन था, और उसके बीच में हमने ग्वा का यूज किया, तो ये ट्रांसलेट हुआ एंड के लिए। ओके, सो अब ये हमारा लास्ट में वर्ब था और उसके पहले इसका यूज किया हमने, नाउन और वर्ब को कनेक्ट किया, तो ये हमारा ट्रांसलेट हुआ विथ में। आई होप आप लोगों को ये वाला टॉपिक क्लियर हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, हागू को देखते हैं। सो सेम इसका भी हमने जैसे अभी रांग, वा एंड ग्वा का देखा, सेम इसका भी फंक्शन है, लेकिन जैसे हमने देखा था कि वा एंड ग्वा हमारा, इनके लिए अलग अलग रूल थे। ग्वा का यूज हमें तब करना था जब हमारा नाउन जो है वो कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा हो, और वा का यूज तब करना था जब हमारा नाउन वोवल से एंड हो रहा हो। लेकिन हागू में ऐसा कुछ भी रूल नहीं है, इसका हम सबके साथ यूज कर सकते हैं, चाहे हमारा नाउन वोवल से एंड हो रहा हो या फिर चाहे हमारा नाउन कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा हो, सबके साथ हम इसको आराम से लगा सकते हैं। सो ये थोड़ा ईजी है। जैसे यहाँ पे है केला और सेब, ठीक है, बनाना और स्वागवा, तो यहाँ पे और लगाना है हमें। सो यहाँ पे हम सीधा हागू का यूज कर सकते हैं। ठीक है, बनाना, हागू, सागवा। और यहाँ पे हक्षिंग और हग्यो, सो यहाँ पे हक्षिंग मतलब होता है स्टूडेंट एंड हग्यो मतलब स्कूल। सो हक्षिंग हागू हक्यो भी बोल सकते हैं हम, यहाँ पे हक्षिंग हागू हक्यो। लेकिन अगर हमें यहाँ पे वा और ग्वा में से कुछ का यूज करना है, तो वो हमें देख के लगाना पड़ेगा कि कौन सा कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा है, कौन सा वोवल से एंड हो रहा है। लेकिन हागू में हम ऐसा कुछ भी नहीं देखते हैं। ठीक है, सो एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल है हमारा स्कूल और विद्यार्थी। सो हग्यो हागू हक्षिंग, हक्यो हागू हक्षिंग। सो यहाँ पे ये हमारा वोवल से एंड हो रहा है, फिर भी हमने यहाँ पे हागू का यूज किया है। सेम यहाँ पे ये हमारा कॉन्सोनेंट से एंड हो रहा है, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पे हागू का यूज किया, क्योंकि हागू किसी भी रूल को फॉलो नहीं करता, ये सबके साथ चल जाएगा। सो मुल हागू ओयू, ठीक है, ओके। तो गाइज ये वाला एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ लिखा हुआ है झिंगू हागू सोंगसुनिम हागू इस्सोयो। सो झिंगू मतलब होता है दोस्त, झिंगू मतलब होता है हमारा दोस्त, ओके। एंड सोंगसुनिम मतलब होता है टीचर, सोंगसुनिम मतलब होता है टीचर। एंड इद्दा यहाँ पे हमारा होता है होना, ठीक है, ऐसे कुछ करके होगा, ये वर्ब होता है हमारा होना। सो चिंगू हागू सोंगसुनिम हागू इस्सोयो। सो आप मुझे ये बताओ, इसको हम ट्रांसलेट कैसे करेंगे? यहाँ पे 2 बार हमारा हागू लगा हुआ है। सो जिंगू मतलब दोस्त, जो कि हमारा एक नाउन है, सोंगसंगनिम हमारा टीचर, जो कि हमारा एक नाउन है, एंड होना यहाँ पे हमारा एक वर्ब है, ओके।
गाइस ये हमारा फर्स्ट नाउन है, सेकंड भी नाउन है। सो नाउन और नाउन को कनेक्ट करने के लिए बीच में इसका यूज किया है। सो नाउन और नाउन को जब हम कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हागू को हम ट्रांसलेट करेंगे और के रूप में, ठीक है, और के रूप में करेंगे। और यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि नाउन एंड वर्ब है, ये हमारा वर्ब है। नाउन और वर्ब के बीच में जब हागू का यूज किया है तो ये हमारा ट्रांसलेट होगा विथ के रूप में, ठीक है, साथ के रूप में। सो इसका पूरा मीनिंग क्या बनेगा, आप मुझे खुद कमेंट करके बताइए कि इसका पूरा मीनिंग क्या बनेगा। सो चिंगू हागू सोंगसंगनिम हागू इस्सोयो, तो इसका मतलब बनेगा दोस्त और टीचर के साथ हूँ। इसका बनेगा हमारा दोस्त, हागू यहाँ पे ट्रांसलेट होगा और के रूप में दोस्त, और सोंगसंगनिम मतलब होगा टीचर। ये पूरा ट्रांसलेट होगा हमारा दोस्त और टीचर के साथ हूँ, दोस्त और टीचर के साथ हूँ। तो दोस्त यहाँ पे चिंगू, हागू मतलब होगा और, सोंगसंगनिम मतलब होगा टीचर, एंड यहाँ पे जो दूसरा हागू है इसका मतलब होगा के साथ यानी विथ, ओके, एंड इस्सो होगा हमारा हूँ। सो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है कि इस दोनों का हमने अलग अलग ट्रांसलेट क्यों किया है। यहाँ पे हागू का हमने ट्रांसलेट किया है और के रूप में, एंड इस हागू का ट्रांसलेट किया है हमने के साथ के रूप में। सो मैंने क्या बताया आपको कि नाउन और नाउन को कनेक्ट करने के लिए अगर हम इन चारों में से किसी का भी यूज करते हैं तो उसको हम ट्रांसलेट करेंगे और के रूप में। लेकिन अगर नाउन और वर्ब को कनेक्ट करना होता है तो अगर हम इन चारों में से किसी का भी यूज करते हैं नाउन और वर्ब को कनेक्ट करने के लिए, तो वो हमारा ट्रांसलेट होगा विथ के रूप में, के साथ के रूप में, ठीक है, विथ के रूप में। सो अगर मैंने आप लोगों को प्रीवियस वीडियो में पढ़ाया था कि हम गिरिगु का यूज़, गिरिगु के बारे में मैंने पढ़ाया था, गिरिगु या फिर गु। सो इनका यूज़ हम कब करते हैं, जब हम नाउन और नाउन दोनों को कनेक्ट करते हैं, या फिर नाउन और वर्ब दोनों को कनेक्ट करेंगे तो दोनों को हम इसका यूज़ कर सकते हैं, और दोनों के साथ कनेक्ट करने में इसका मीनिंग आएगा और के लिए, ठीक है। दोनों को जब हम कनेक्ट करेंगे इसका यूज़ करके तो इन सबका मीनिंग आएगा और के रूप में, ठीक है। लेकिन इन चारों में हमारे कुछ एक्सपेक्टेशंस होती हैं तो हमें देखना पड़ता है, ओके। सो आई होप आप लोगों को ये पूरा समझ में आया होगा। अगर आपने अभी भी समझ में नहीं आया तो आप दोबारा से इस वीडियो को देख सकते हैं, ओके। थैंक यू सो मच।